किसी ने मुझसे पूछा, मोटिवेशनल स्टोरी पढ़ने से क्या होता है? मैंने जवाब दिया, मोटिवेशनल स्टोरी पढ़ने से हमें दूसरों की गलतियों का पता चलता है ताकि हम गलती ना करें। इसीलिए ज़्यादा से ज़्यादा मोटिवेशनल स्टोरी को पढ़िए। आज की जो स्टोरी है उस टॉपिक का नाम है हार गया लेकिन खुद से जीत गया। हार गया लेकिन खुद से जीत गया। दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत है एसके मोटिवेशनल मिशन में। आज मैं आपको एक ऐसी मोटिवेशनल स्टोरी बता रहा हूँ जिसे पढ़ने के बाद आपकी ऊर्जा पहले जैसी नहीं रहेगी। तो चलिए बिना आपका समय गवाए मोटिवेशनल स्टोरी को शुरू करते हैं। हरीश नाम का एक लड़का था, उसको दौड़ने का बहुत शौक था। वह कई मैराथन में हिस्सा ले चुका था परंतु वह किसी भी रेस को पूरा नहीं करता था। एक दिन उसने ठान लिया कि चाहे कुछ भी हो जाए, चाहे कुछ भी हो जाए, वह रेस पूरी जरूर करेगा। अब रेस शुरू हुई, हरीश ने भी दौड़ना शुरू किया। धीरे धीरे सारे धावक आगे निकल रहे थे मगर अब हरीश थक गया था, वह रुक गया। फिर उसने खुद से बोला, अगर मैं दौड़ नहीं सकता तो कम से कम चल तो सकता हूँ। उसने ऐसा ही किया, वह धीरे धीरे चलने लगा मगर वह आगे जरूर बढ़ रहा था। अब वह बहुत ज़्यादा थक गया था और नीचे गिर पड़ा। उसने खुद को बोला कि वह कैसे भी करके आज दौड़ को पूरी जरूर करेगा। वह जीत करके वापस उठा, लड़खड़ाते हुए आगे बढ़ने लगा। अंततः वह रेस पूरी कर गया। माना कि वह रेस हार चुका था लेकिन आज उसका विश्वास चरम पर था, क्योंकि आज से पहले रेस को कभी पूरा नहीं कर पाया था। वह जमीन पर पड़ा हुआ था क्योंकि उसके पैरों की मांसपेशियों में बहुत खिंचाव हो चुका था, लेकिन आज वह बहुत खुश था क्योंकि आज वह हार कर भी जीता था। दोस्तों हम लोग को भी इसी तरह की गलती करते हैं। हमारी लाइफ में कभी भी अगर कोई परेशानी होती है तो उस काम को नहीं करते और छोड़ देते हैं। अगर आप एक स्टूडेंट हो और रोज़ 10 घंटे की स्टडी करते हो और किसी दिन कोई परेशानी की वजह से आप पढ़ाई नहीं करते मगर आपको भले ही 5 घंटे मिले हो, पढ़ना ज़रूर चाहिए। हरीश की कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि अगर हम लगातार आगे बढ़ते रहें तो एक दिन हम हार कर भी जीत जाएंगे। छोटे छोटे कदम बढ़ाते जाओ और आगे बढ़ते जाओ। धन्यवाद दोस्तों। अगर यह कहानी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल बजाएं और दोस्तों के साथ शेयर करें। जय हिंद, वंदे मातरम।